हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज हम खाने वाले हैं सिजुआन वेज फ्राइड राइस, उसके साथ थम्स अप। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। हम फिर मिलेंगे एक अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।